अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। ये जी बिल्कुल आवाज़ जो है आपने सुन ली है। तो आवाज़ जो है ये जी वाटर पंप की है। पुली आप उसकी देख सकते हैं, थोड़ा राइट लेफ़्ट भी हो रही है, उसमें प्ले भी जो है वाज़िया नज़र आ रही है। तो इस वीडियो से पहले जी इसी वीडियो का या इस फॉल्ट का जिसमें हमने डायग्नोस किया कि क्या मसला था, वो पार्ट 1 पहले से मौजूद है। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसका जो है वाटर पंप का मसला था, तो उस वीडियो में मैंने तफसील से बताया है कि किस तरह से आप डायग्नोस कर सकते हैं कि इंजन में से कोई भी आवाज़ आ रही हो तो किस तरह से आपने स्टेप बाय स्टेप उसको चेक करना है। तो ये हमारा जी वाटर पंप जो है डायग्नोस हुआ था कि इसका वाटर पंप ख़राब है। तो इस वीडियो में हम इसका वाटर पंप जो है वो तब्दील करेंगे। पार्ट 1 में हमने इसका कूलेंट वगैरह जो है वो ड्रेन किया था, और उसके बाद इसके माउंटिंग जो है ऊपर से वो हमने रिमूव किया था, और नीचे वाला माउंटिंग जो है वो हमने थोड़ा सा ऊपर उठाया हुआ है और नीचे जैक लगाया हुआ है। इंजन को बगैर थोड़ा सा ऊपर उठाए आप वाटर पंप इस तरह से इसका रिमूव नहीं कर सकते हैं बिल्कुल भी। तो इसका जनरेटर भी इसके लिए खोलना पड़ता है, लेकिन इस वीडियो में मैंने जनरेटर नहीं खोला है, इसी तरह ट्राई की है और इसी तरह हमारा काम जो है हो चुका है। मेरा वीडियो में थोड़ा सा मसला बना है, ये आसानी से मतलब बाहर नहीं जैसे आ रहा है, थोड़ा टाइम लग रहा है। तो वो इसलिए कि मैं एक हाथ से ही काम कर रहा हूँ, दूसरे हाथ में मैंने मोबाइल कैमरा यानी कि पकड़ा हुआ है। तो अगर दोनों हाथों से करूँ तो बिल्कुल इजीली जो है जनरेटर को रिमूव किए बगैर ये इजीली आसानी से बाहर भी आ सकता है और लग भी सकता है। तो इसलिए जनरेटर को खोलने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर आने के बाद ये देखें, पाइप जो है एसी वाला ये जो है इसके साथ टच हो रहा है, फंस रहा है। तो अगर दूसरे हाथ से इसको हटाता तो बिल्कुल आसानी से ये बाहर आ जाना था। तो अभी हम इसका वाटर पंप जो है बाहर निकाल के मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, आवाज़ भी इसकी बहुत ज़्यादा थी, ठीक है। और उसके साथ साथ ये वाटर पंप जो होता है इसकी एक्सपायरी भी होती है। जब ये एक्सपायर हो जाता है तो इसका कूलेंट इसमें से लीक होना शुरू हो जाता है। तो ये देखें, जब आप कूलेंट यूज़ करते हैं तो वो इस तरह जम जाता है साथ में ना। और अगर वह सादा पानी वाटर जो है यूज़ करें तो अंदर से वाटर पंप की कंडीशन भी इस तरह साफ़ नहीं होनी थी, और फिर जो लीकिंग होती है वो भी बहुत ज़्यादा होती है, इसीलिए गाड़ी गर्म होती है। अंदर से आप इसका जो वाटर पंप है देखें बिल्कुल साफ़ है, इसीलिए कि इस बंदे ने कूलेंट जो है वो यूज़ किया हुआ था। ये देखें, ये निशानी होती है। जब इस तरह ये जमा हुआ नज़र आ जाए तो समझ जाएं कि चेंज होने वाला हो गया है। ये भी आप इसकी आवाज़ देखें, ये बिल्कुल न्यू है, उसकी है बिल्कुल साउंड नहीं है इसमें। और पुराने की भी आपने आवाज़ देखी है कि बहुत ज़्यादा आवाज़ है उसमें। ये तो आवाज़ इसका बैरिंग बिल्कुल ख़राब हो चुका है। आवाज़ ना भी आ रही हो, देखने से वो पानी जमा हुआ नज़र आए तो वाटर पंप जो है वो तब्दील कर देना चाहिए। तो ये जी इसका बिल्कुल 2AZ 2.4L इंजन का वाटर पंप है, बिल्कुल जानवर। आपको नंबर जो है मैंने वो भी इसका दिखाया है, पार्ट नंबर भी आपने देख लिया, और ये बिल्कुल जेन्युइन है और जो जेन्युइन पार्ट्स हैं वही यूज़ करने चाहिए। तो जी वाटर पंप को इंस्टॉल करने से पहले पुरानी जो जगह होती है उसको अच्छी तरह से क्लीन करें। ये जो 2AZ इंजन है इसका जो वाटर पंप होता है इसमें गैस्केट जो है वो नहीं आती। ओरिजिनल या जेन्युइन जो कंपनी से इंजन लगा हुआ आता है या वाटर पंप जो लगा हुआ होता है उसको भी सिलिकॉन ही लगी होती है। तो इसलिए इसका हमने जो पुराना सिलिकॉन है उसको अच्छी तरह से साफ़ करना है, और फिर हम इसको नई सिलिकॉन लगाकर वाटर पंप को अप्लाई करेंगे। शॉर्ट वीडियोस मैंने इसकी 1-2 चढ़ाई थी, तो मुझे दोस्तों ने कहा कि आप इसमें सिलिकॉन क्यों अप्लाई कर रहे हैं, इसकी गैस्केट क्यों नहीं लगा रहे। तो ये इसलिए मेरे माइंड में बात आई है, मैं आपको बता रहा हूँ कि इसके साथ गैस्केट जो है नहीं आती, ये इसमें सिलिकॉन की जगह बनी हुई होती है और इसमें सिलिकॉन ही अप्लाई होती है। कुछ जो जेन्युइन पार्ट्स नहीं है उनके साथ इस वाटर पंप के साथ यानी कि गैस्केट आती है, तो वो बिल्कुल नहीं लगानी चाहिए, वो सिलिकॉन ही लगाएं आप, क्योंकि वो कंपनी से ही इसी तरह आता है। तो बिल्कुल आप उसी तरह सिलिकॉन लगाकर उसको इजीली लगा सकते हैं। तो सिलिकॉन आपके सामने ही जो हमने लगाई हुई थी 2 से 3 मिली तक सिलिकॉन लगाएं और वाटर पंप को अपनी जगह पर दबाएं तो वो खुद ब खुद प्रेस हो जाती है। उसको हाथ से वो जो लेप करते हैं वो करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि वाटर पंप हमारा बिल्कुल जनरेटर को रिमूव किए बगैर ही इसी तरह इंस्टॉल भी हो चुका है। अब इसके हम जो तमाम बोल्ट्स हैं उनको स्टेप बाय स्टेप सबको टाइट करते हैं।
ये इसकी क्रंक शाफ्ट सेंसर जो होता है उसकी वायर है। तो ये बिल्कुल वाटर पंप के बोल्ट्स के साथ इसकी पतरी जो है लगी हुई होती है, तो इसको रिमूव करना पड़ना था। इसीलिए ऊपर से इसको यहाँ से भी हमने निकाला है कि वाटर पंप जो है इसके साथ फंसना था, तो इसलिए हमने इसको रिमूव कर लिया। उसी तरह बिल्कुल जिस तरह रिमूव किया इसी तरह हमने उसको इंस्टॉल कर दिया। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या पुराने हैं लेकिन आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को ऑन कर लें ताकि आपको आइंदा नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए, क्योंकि मैं इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाता रहता हूँ। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। अगर आपको किसी बात की समझ नहीं आती है या आपको कोई और मसला है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं। तो वाटर पंप को इंस्टॉल करने के बाद ऊपर जो पुली आती है इसकी, जिसके ऊपर ड्राई बेल्ट घूमता है, तो वो हमने इंस्टॉल किया। उसको 12 mm के बोल्ट जो हैं 4 अदद लगे हुए होते हैं, तो इनको टाइट भी उसी तरह करना है जिस तरह हमने इनको रिमूव करना है, लेकिन इनको रिमूव हमने पार्ट 1 में किया था। तो इस वीडियो में भी मैं बता देता हूँ कि इनको रिमूव करने के लिए मैंने उसमें एक चाबी और एक पाना यानी कि और दूसरा पेचकस यूज़ किया था इनको पकड़ने के लिए। और या आप दोनों चाबी पाना यूज़ कर सकते हैं कि एक से जो है उसको पकड़ के रखें और दूसरे से उसको टाइट कर लें। तो बहुत ज़्यादा इन्हें टाइट भी नहीं करना होता है, तो इसलिए नॉर्मल सा, अब देखें ये मेरे पास आपको करके दिखाता हूँ थोड़ा सा। ये टूल थे, एक इसमें पाना है और दूसरा पेचकस है। तो ये देखें कुछ इस तरह से पेचकस को फंसा के और बाकी सब बोल्ट्सों को हम टाइट कर देंगे। तो ये हमारे बोल्ट्स जो हैं वो टाइट हो चुके हैं। उसके बाद जी हमारा काम जो है मुकम्मल हो चुका है। तकरीबन ड्राई बेल्ट को हमने रिमूव कर दिया है, माउंटेन को अभी हमने नहीं लगाया। माउंटेन को लगाने के बाद अगर ड्राई बेल्ट लगाएं तो थोड़ा सा मुश्किल होती है, तंग हो जाती है जगह। 19 mm की सॉकेट यूज़ की है टेंशनर के लिए, जो कि ड्राई बेल्ट का टेंशनर है, उसको खींचने के लिए। तो इस तरह भी हम इंजन को बग़ैर माउंटेन लगाए भी स्टार्ट कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, लेकिन अभी हम काम मुकम्मल करेंगे। ये देखें, हमने गाड़ी को थोड़ा सा ऊपर उठाया तो इंजन नीचे गया, क्योंकि इंजन के नीचे हमने जैक रखा हुआ था और इंजन को ऊपर उठाया हुआ था। वो अभी मैं नीचे से रिमूव करता हूँ, आप देख लेना। ये जो माउंटेन है ये ऊपर उठा हुआ था, इसके नीचे से जो 17 mm के बोल्ट्स हैं उनको हमने रिमूव किया था। उनको रिमूव किए बगैर आप वाटर पंप को नहीं निकाल सकते। खोल सकते हैं उसे, लेकिन वो बाहर नहीं निकलेगा। जो उसके ऊपर वाटर पंप के पुली लगी हुई है वो ही नहीं बाहर आएगी जब तक आप इंजन को थोड़ा सा ऊपर नहीं उठाएंगे। तो इंजन को नीचे कर देने के बाद जी अब हम इसका ऊपर वाला माउंटेन जो है वो इंस्टॉल करते हैं, और उसके बाद नीचे वाले माउंटेन के जो बोल्ट्स वगैरह हमने रिमूव किए थे उनको भी हम वापस लगाएंगे। तो ये जी इसकी जो ब्रैकेट है माउंटेन की, इसके 14 mm के बोल्ट्स हैं, इनको लगाते हैं। तो इनको लगाने के बाद हम इसका ऊपर वाला जो माउंटेन है उसको इंस्टॉल करेंगे। बिल्कुल अगर आप माउंटेन भी चेंज करना चाहते हैं तो इसी तरीके से कर सकते हैं। इस वीडियो में जो आप देख रहे हैं कि इजीली है, बिल्कुल कोई मसला नहीं है। तो वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाती है इसलिए कि मैं आपको तफसील से जो है सारा कुछ बताता हूँ। अगर बस वाटर पंप का ही बताऊँ कि किस तरह खोला और लगा लिया तो वीडियो शार्ट हो जाती है, लेकिन मैं कहता हूँ कि जो पार्ट्स भी खोलने पड़े हैं या लगाने पड़े हैं सब कुछ ही आप देख सकें कि किस तरह किस तरतीब से लगाने हैं, क्योंकि कुछ हजरात को तो पता है लेकिन जिनको नहीं पता है उनके लिए मैं ये ज़्यादा मेहनत करता हूँ कि वो जो है ना स्टेप बाय स्टेप सारा काम जो है मुकम्मल तरीके से देख सकें या सीख सकें। वरना जितनी छोटी वीडियो होगी उतनी जल्दी बन भी जाएगी और रिकॉर्ड भी उतनी जल्दी हो जाएगी और लोग उतनी ज़्यादा उसे देखेंगे भी। लेकिन मैं कहता हूँ कि देखने वाले कम हों, लेकिन मुकम्मल देख के मुकम्मल फ़ायदा हासिल करें तो वो बेहतर है। तो ये नीचे से जो माउंटेन्स मैंने बताया था रिमूव किए हुए थे हमने 17 mm के बोल्ट्स वो भी इंस्टॉल कर दिए हैं। तो इस तरह नीचे से हमारा जो भी पार्ट्स हमने खोले थे, नीचे से सिर्फ इसमें माउंटेन ही खोलना पड़ता है, तो वो हमने वापस लगा दिया है। तो हमारा काम जो है इस तरह से कंप्लीट हो चुका है। तो अभी हमने कूलेंट इसमें नहीं डाला है, अभी हम इसको स्टार्ट करेंगे। वैसे तो मसले का पता था कि इसका ही मसला था वाटर पंप का, लेकिन फिर भी ये देखें स्टार्ट करके चेक कर लें साउंड जो है पहले इंजन की किस तरह की थी और अब इंजन की साउंड हमारी
ठीक हो चुकी है, मतलब जो वाटर पंप का मसला था वो बिल्कुल हल हो चुका है। तो इस तरह चेक कर लेने के बाद आप आराम से उसमें तसल्ली से कूलेंट डालें। जिस तरह के अब हम इसको बंद करते हैं और इसमें कूलेंट डालते हैं और उसके डालने के बाद हम इसको चेक करेंगे और वाटर पंप वगैरह या थर्मोस्टेट वगैरह वाल्व जो होता है वो या कूलेंट वगैरह ही आप चेंज कर दिया तो इंजन को फ़ौरन से कूलेंट डाल के ड्राइव ना करें, उसको अच्छी तरह से गर्म करें और देखें कि उसका फ़ैन चलता है या नहीं चलता, उसके बाद ही गाड़ी को ड्राइव करें। जिस तरह इंजन ऑयल डालने से मतलब कुछ चेक करना नहीं होता है, बस डाल देते हैं या लेवल देख लेते हैं ठीक है तो ठीक है। इस तरह गाड़ी का जो कूलेंट है उसका तब्दील करने का तरीका थोड़ा मुख्तलिफ है। अब जिस तरह हमने इसमें कूलेंट डाल दिया है, ऊपर से बराबर हो चुका है, तो उसके बाद भी अब हम इसको स्टार्ट रखेंगे। स्टार्ट रखने के बाद इसका वेट करेंगे, इंजन गर्म होगा और इसका फ़ैन चलेगा, तो उसके बाद ही हमारा जो काम है ये मुकम्मल होगा। तो इंजन हमारा अब स्टार्ट है बिल्कुल। स्टार्ट करने के बाद भी इसका जो कैप है रेडिएटर का वो खोलने, पानी की जो लेवल है वो थोड़ा नीचे जाएगा, उसको दोबारा से पूरा करें। स्टार्ट इंजन में ना उससे पहले पूरा किया था, फिर हमने कैप लगा के स्टार्ट किया इंजन को और उसके बाद ये देखें दोबारा से वाटर जो है कूलेंट वो कम हो चुका है, तो ये हमने लेवल इसका ओके कर दिया। तो इस इंजन में इसकी हवा निकालने का और कोई तरीका नहीं है, जैसे कुछ गाड़ियों में ख़ास एक जगह होती है, जैसे कि करोला में भी है कि रेडिएटर में या उसकी जो ये दूसरा टैंक के साथ इसके अंदर जगह होती है कि यहाँ से हवा निकालनी होती है, फिर ही लेवल जो है सही होता है। लेकिन 2AZ इंजन में इसमें कोई ऐसी जगह नहीं है, बस लेवल जो है पूरा कर दें तो पूरा कर देने के बाद आपका पानी जो है इंजन को स्टार्ट करके दोबारा से भी चेक कर लें, तो अगर सही है तो बस वो सही ही रहेगा। तो उसके बाद ये जो टैंकी होती है इसकी कूलेंट की, उसमें भी पानी डाल दें। कूलेंट अगर थोड़ी बहुत कमी पेशी हुई तो वो ख़ुद वहाँ से रिसीव कर लेगा। तो उसके बाद जी अब हम इंजन में जो आपको ये इसकी बोतल वगैरह थोड़ी डस्ट नज़र आ रही है, ये बाद में कंप्लीट करने के बाद इसको हम अच्छी तरह से वॉश करेंगे, फिर इसकी जो है अच्छी तरह से क्लीनिंग होगी। तो अभी ये कवर शवर लगा के दिखा रहा हूँ, ये सफाई कर रहा हूँ। तो ये अब हम इसका वेट कर रहे हैं कि इसका जो फ़ैन है वो चले, वो चलने के बाद हम गाड़ी को ड्राइव करेंगे। कुछ मैं वीडियो के लिए भी कि आपको भी दिखा सकूं कि वाकई ही ऐसे करना चाहिए। इंजन अब हमारा स्टार्ट है बिल्कुल, और आप पाइप में से भी देख सकते हैं, वैसे भी एक अंदाज़ा होता है कि 10-15 मिनट तो इजीली लग जाते हैं, और सर्दियों के मौसम में तो और भी ज़्यादा टाइम जो है वो लग जाता है फ़ैन को चलने में। तो अब देखते हैं हम इसका कब तक फ़ैन चलता है। जॉब आपके सामने है बिल्कुल, जो कुछ हमने खोला था इसका सब कुछ मुकम्मल हो चुका है। और सफाई करने का मकसद ये भी है कि जो कूलेंट अब ऊपर से गिरा था वो साफ़ कर दें, ताकि बाद में कोई लीकिंग हो, कहीं से भी लीकिंग हो सकती है। बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि एक काम को सही करें तो जब इंजन स्टार्ट होता है तो उसमें ज़्यादा प्रेशर बनता है तो कोई और चीज़ लीक हो जाती है। तो ये देखें सफाई हमने की थी, कूलेंट गिरा हुआ था, खुश्क हो चुका है। फ़ैन जो है हमारा वो चल रहा है प्रॉपर, और अभी चल के वो ये फ़र्स्ट टाइम ही है उसका, तो बंद हो रहा है। तो इस तरह अब इसका जो थर्मोस्टेट वाल्व है वो भी बिल्कुल ओपन क्लोज़ हो चुका है, सही तरह से वर्क कर रहा है। तो इस तरह अब हमारी ये जॉब अब जो है बिल्कुल मुकम्मल हो चुकी है। एक दफ़ा अब हम गाड़ी को टेस्ट करेंगे, तो टेस्ट करने के बाद ये अब कस्टमर को देने के लिए बिल्कुल रेडी है। वॉश होगी, इंजन वॉश होगा, सब कुछ करने के बाद। लेकिन काम हमारा जो है वाटर पंप का और इंजन में से जो आवाज़ आ रही थी वो बिल्कुल मुकम्मल हो चुका है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी, काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। आज की वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन थी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।